गए के ज़माने में आपको 50 रुपया में कौन मिल देगा, लेकिन मैं अभी आपको ऐसा ट्रिक मैं बताने वाला हूँ कि 50 रुपये में मिल आराम से पेट भर खाओगे। तो वो भी चिकन वाला, सादा वाला नहीं, 5 रुपया वाला नहीं, वो चिकन वाला पेट भर के आराम से खाओगे। अरे वाह, गुड आइडिया। तो ये ब्लॉग देखिए तो आपको बहुत मज़ा आएगा। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर ब्लॉग। आई एम रोजेश, यू आर वाचिंग रोजेश कुमार विलेज बॉय। Today I wake up at 4 o'clock at morning and now come this field and work here, and I got 3 mango, 2 mango, and it's a small mango, but I am too late because I got 3 mango, and now I am working here, and मैं अभी ये मछली मारना बंद कर दिया हूँ क्योंकि अभी मुझे ये बैगन जगाना है। ये हो गया है और कभी छोटा छोटा गज में तो फूल आ गया है। ये देखिए, ये फूल आ गया। अभी 15 तारीख को जगाना है। नाउ आई ऑलमोस्ट फिनिश्ड माई वर्क। नाउ इज टाइम टू बी 7 o'clock एंड नाउ आई एम गोइंग टू होम एंड ईट ब्रेकफास्ट। आई मीट यू ए ओल्ड मैन। नाउ ही इज कोल्ला टूलिंग। देखिंग, दिस इज कोल्ला टूलिंग। हाउ मच कोल्ला दिस इज दवा में कोल्ला टूलिंग, and now he is going to bazaar and baking. Now I am collect some wood for cooking. You see, मैंने गैस अप्लाई कर दिया था लेकिन अभी तक नहीं आया है। झूठ बोलो, बार बार। मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ यार, आप सही हो, मुझे पता है आप सही हो, लेकिन आपके चमचे लोग खराब हैं, है ना। फाइनली आई रीच माई होम एंड ईट ब्रेकफास्ट एंड मीट माई फादर हु आर वर्किंग। चंदा ने पूछा तारों से, तारों ने पूछा हजारों से, सबसे प्यारे कौन है? पापा, मेरे पापा। तो मैं आपको वो ट्रिक बताऊंगा जो कि मैंने शुरू से वाला था कि 50 रुपये में कैसे आप चिकन मटन वो सब कुछ खा सकते हैं, लेकिन आप किसी को बताना मत। तो ऐसे अच्छे वाले शर्ट पैंट पहन लेना है और ये एक लिफाफा लेना है। पीछे में जो नाम लिखना होता है ना, उसको नहीं लिखना है। फिलहाल मैं लिख लेता हूँ, ऐसे मेरा नाम लिख देता हूँ। क्यों भाई किसी को धोखा दें हम। ये वो ट्रिक है जो आपको पता चल गया होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, सब्सक्राइब कर देना। नमस्कार, जोहार।